नमस्कार मेरी प्यारी पब्लिक, हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बेहतरीन साउंड चेक बीट। तो चलिए शुरू करते हैं। आप लोग को सुनाते हैं अपने डीजे का वोकल टेस्ट। प्ले द वोकल, प्ले द वोकल। वोकल टेस्ट बहुत ही अच्छे तरीके से चेक हो चुका है। आइए आपको सुनाते हैं अपने अंदाज में अपने डीजे का झंकार और वोकल टेस्ट दोनों ही साथ में। प्लीज प्ले द ट्रैवल विथ वोकल। बहुत बढ़िया, क्या बात है। वोकल चेक कंप्लीट। अब हम बेस चेक करेंगे। जाओ बेटे जाओ, तुम थक गए होगे, खाना खा के आराम करो। बिस्कुट का पैकेट कितना का है जी? कौन सा? 10 वाला बिस्कुट का। इधर को देख के बात कर भाई। जब 10 वाला है तो 10 वाला ही है, कोई 20 का तो मिलने का नहीं। तो भाई पूछना तो पड़ेगा ना।